إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصلي عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. زکوٰۃ اسلام کے پانچ بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے جو ہر اس مسلمان پر سال میں ایک مرتبہ دینا ضروری ہے جس کا مال نصاب کو پہنچ جاتا ہے. زکوٰۃ کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نماز کے ساتھ متعدد بار کیا ہے. زکوٰۃ کی فرضیت کا منکر کافر ہو جاتا ہے، اسلام سے باہر ہو جاتا ہے. اس لیے جن لوگوں کا مال نصاب کو پہنچ جاتا ہے، نصاب کے مطابق ہو جاتا ہے یا اس سے زیادہ ہے، تو ان کو چاہیے کہ وہ اپنے مال کی ہر سال زکوٰۃ ادا کریں. زکوٰۃ اسلام کا ایسا نظام ہے کہ جس میں غریبی کا علاج ہے، غریبوں کی ضرورتیں اور ان کی حاجات کا علاج زکوٰۃ ہی کے نظام میں ہے، اور دنیا سے غربت اسی صورت میں دور ہو سکتی ہے کہ جب لوگ زکوٰۃ کا صحیح طور پر نظام قائم کریں اور زکوٰۃ کی ادائیگی کریں. میں نے نصاب کا ذکر کیا ہے کہ ہر وہ مسلمان جو صاحب نصاب ہے، جس کا مال نصاب کو پہنچ جائے، اس پر زکوٰۃ فرض ہے. چاندی، سونا، نقد روپیہ اور مال تجارت، یہ چار چیزیں ہیں جن کو شہر میں رہنے والے لوگوں کو دیکھنا ہے. جو لوگ دیہات میں رہتے ہیں، کھیتی باڑی کرتے ہیں، مویشی پالتے ہیں، ان کے لیے زکوٰۃ کا نصاب ان کے جانوروں پر ہے، کھیتی پر ہے اور دوسری اشیاء پر. اور اگر یہ سامان بھی ان کے پاس ہے تو ان پر بھی ان کو اگر نصاب کے مطابق ہے تو زکوٰۃ دینی ہے. سونے کا نصاب 20 دینار ہے. 20 دینار کا ذکر ابو داؤد میں 1573 نمبر پر حدیث ہے، اس میں ہے کہ جب کسی کے پاس سونا 20 دینار یا اس سے زائد ہو تو اس کا 40واں حصہ زکوٰۃ میں دینا ہے. 20 دینار ہمارے یہاں کے اعتبار سے 7.5 تولے ہوتا ہے. 7.5 تولے کو جب ہم گرام میں تبدیل کریں گے تو وہ 85 گرام بنے گا. 85 گرام سونا زیور کی صورت میں ہو یا بسکٹ کی صورت میں ہو یا جس طرح بھی، جس انداز میں بھی ہے، اصل سونا ہے 85 گرام یا اس سے زیادہ ہے، تو اس کا 40واں حصہ زکوٰۃ میں نکالنا ہے، 2.5%. یہ سونے کا نصاب ہوا. اسی طرح چاندی کا نصاب ہے 200 درہم. 200 درہم چاندی یا اس سے زیادہ اگر کسی کے پاس ہے تو وہ صاحب نصاب ہے. 200 درہم چاندی ہمارے یہاں کے اعتبار سے 52.5 تولے چاندی بنتی ہے،
और जब इस 52.5 तोले को ग्राम में तब्दील करेंगे तो ये 595 ग्राम बनती है। 595 ग्राम चांदी या उससे ज़ायद अगर किसी के पास है तो उसको 40वां हिस्सा ज़कात में देना है। मिसाल के तौर पर आज अगर चांदी का भाव 70,000 रुपये किलो हो, मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, लगभग इतना ही है, तो 595 ग्राम चांदी 41,650 रुपये की होगी। 595 ग्राम चांदी 41,650 रुपये की बनेगी। तो जिसके पास इतनी चांदी है उसे इसका 2.5% ज़कात में निकालना है। अब आ जाता है नकद रुपया और माल तिजारत। जो आपकी दुकान में माल है वो माल तिजारत है, और जो कैश में आपके पास है या बैंक बैलेंस है वो आपके पास रुपए की सूरत में माल है। तो रुपए का और माल तिजारत का निसाब चांदी के निसाब के बराबर है। यानी जब किसी के पास आज के वक्त में या आज के दिन लगभग 41,650 रुपए मौजूद हैं और उस पर साल गुजर गया है तो उसका 2.5% उसको ज़कात में देना है। इसी तरह आपकी दुकान में अगर इतना माल है 41,650 रुपए के लगभग, तो आपको उसका 2.5% ज़कात में निकालना है। और ज़कात का ये निसाब किसी भी माल पर उस वक्त फ़र्ज होता है जब माल को साल गुजर जाए आपकी कस्टडी में, आपकी तहवील में। तो हौलाने हौल इसे बोलते हैं, साल का गुजरना और निसाब का यहाँ तक पहुँचना, माल का यहाँ तक पहुँचना, उस पर ज़कात फ़र्ज होती है और 2.5% है ज़कात। अब इसी तरह माल तिजारत एक आदमी कारोबार करता है, वो कहता साहब मैं कैसे अपने का ज़कात निकालूँ, किस तरह हिसाब लगाऊँ, किस तरह से मैं ज़कात की अदायगी करूं? तो एक मोटा मोटा हिसाब मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं, जिसे बाद उलमाए कराम ने तरतीब दिया है। मिसाल के तौर पर कुछ हमें देना होता है और कुछ लेना होता है। तो जो देना है उसको घटाएंगे, जो लेना है उसको जोड़ देंगे। मिसाल के तौर पर दूसरे आदमी को आप एक लाख रुपए आपको देना है। आपके माल में कुछ ऐसा माल भी है जिसे डेड स्टॉक कहते हैं, जो ख़राब हो गया है, निकल ही नहीं रहा है, उसकी कीमत तकरीबन 30,000 रुपए लगा लें। दूसरे की भी कुछ रकम आपकी दुकान में लगी हुई है, कुछ माल है माल की सूरत में या रकम की सूरत में, लगा लें तकरीबन 40,000 रुपए दूसरे के लगे हुए। ग्राहक के पास भी कुछ पैसा फंसा होता है, लगा लें तकरीबन 10,000 रुपये ग्राहक के पास फंसे हुए हैं, तो ये कुल 1,80,000 रुपये हो गए। यानी 1,00,000 रुपये आपको देना है, 30,000 रुपये का डेड माल है आपके पास स्टॉक में, और तकरीबन 40,000 रुपये आपने किसी के लगाए हुए हैं और 10,000 रुपये ग्राहकों में फंसे हुए हैं। इस तरह से ये जो देनी है रकम वो 1,80,000 हो गई। अब उसके बाद लेना है, आपके पास स्टॉक 10,000 रुपये का है, ग्राहक से जो पैसा आना है, जो आपने माल बेचा है उधार में, तकरीबन 1,70,000 रुपये आने हैं। आपके पास 2,000 रुपये नकद मौजूद हैं, बैंक में 10,000 रुपये मौजूद हैं, कुछ चेक भी आपको मिले हुए हैं जो पोस्ट डेटेड चेक कहलाते हैं, तकरीबन 25,000 के उधार आपने किसी को 5,000 रुपए दिए हुए हैं, और आपके पास कुछ माल ऐसा ख़राब है कि जो बिक तो जाएगा लेकिन कम रेट में बिकेगा, उसके 1,000 रुपए लगा लें। रकम जो दूसरी जगह आपने लगाई हुई है तकरीबन 30,000 रुपए लगा लें, तो ये कुल रकम 2,53,000 रुपए होती है। 1,80,000 देना है और 2,53,000 लेना है। अब 2,53,000 में से 1,80,000 घटा देंगे तो
तो बचेगा 73,000। अब जो 73,000 आपके पास बचा है, ये है असल वो रकम जिस पर आपको ज़कात निकालनी है, और इसको जब 2.5% इस पर हिसाब लगाएंगे तो 1825 रुपये बनेंगे। तो इस तरीके से आपको अपने माल का की ज़कात देनी है। मैंने जो आयत पढ़ी है सूरह तौबा की, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़कात लेने का हुक्म दिया है। खुद मिन अम्वालिहिम सदक़तन तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा व सल्लि अलैहिम इन सलातक सकनुल लहुम वल्लाहु समीउन अलीम। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उनके मालों में से ज़कात वसूल कीजिए, सदका वसूल कीजिए, और उन्हें पाक और साफ कर दीजिए। तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा, उन्हें पाक और साफ कर दीजिए। ज़कात की अदायगी से इंसान का तज़किया होता है, उसकी रूह भी पाक होती है, माल भी पाक होता है। वसल्ली अलैहिम, और उनके लिए दुआए रहमत फरमाइए। इन सलाता का सकनुल लहुम, आपकी दुआ के ज़रिए उन्हें इत्मीनान व सुकून हासिल होगा। वल्लाहु समीउन अलीम, और बिला शुबा अल्लाह रब्बुल आलमीन सुनने वाला भी है और जानने वाला भी है। तो क़ुरान मजीद में ज़कात से मुतालिक बहुत सी आयात मौजूद हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में ज़कात के तमाम तर मसाइल बयान कर दिए गए हैं। ज़कात जिन लोगों पर फ़र्ज है, वो अगर अपने माल की सही तौर पर ज़कात नहीं निकालते हैं तो अल्लाह ताला ने उनके लिए वईद बयान की है। वईद बयान की है, क़ुरान मजीद की आयत है। वल्लज़ीन यकनिज़ूना अज़्ज़हबा वल्फिद्दा वला युन्फिकूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम यौमा युहमा अलैहा फ़ी नारी जहन्नम फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम हाज़ा मा कनस्तुम लिअन्फुसिकुम फ़ज़ूक़ू मा कुन्तुम तकनिज़ून। फरमाया गया कि जो लोग सोना और चांदी जमा करके रखते हैं, वला युन्फिकूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, और उनमें से अल्लाह के रास्ते में ख़र्च नहीं करते हैं, फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, उन्हें सख्त तरीन अज़ाब की इत्तला दे दें, उन्हें ख़बर सुना दें कि उनके लिए सख्त तरीन अज़ाब है। कैसा अज़ाब है, उसकी तफसील भी इसी आयत में बयान की गई है कि यौमा युहमा अलैहा फ़ी नारी जहन्नम फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम। वो माल आग में तपाया जाएगा, वो सोना, वो चांदी, वो रुपया, वो पैसा, वो माल आग में तपाया जाएगा, और फिर उससे चेहरे पर, पहलुओं पर, पीठ पर दाग लगाए जाएंगे। फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम, कहा जाएगा हाज़ा मा कनस्तुम लिअन्फुसिकुम, यह है वो तुम्हारा माल जो तुमने अपने नफ्स के लिए, अपनी ज़ात के लिए जमा करके रखा था। अल्लाह के बंदों को, मुस्तहिक लोगों को नहीं दिया था, गरीबों का ख्याल नहीं किया था, मुस्तहिक लोगों तक ज़कात नहीं पहुंचाई थी, और उसे जमा कर कर के रखते रहे। तो हाज़ा मा कनस्तुम लिअन्फुसिकुम फ़ज़ूक़ू मा कुन्तुम तकनिज़ून, अब उस माल का, उस ख़जाने का मज़ा चखो जो तुमने जमा करके रखा है। तो मेरे भाइयों, ज़कात फ़र्ज़ है, और सही तौर पर हिसाब लगाकर उसकी अदायगी करना भी ज़रूरी है। कुछ लोगों का हाल ये है कि बग़ैर हिसाब किताब लगाए ज़कात दे देते हैं, और समझ लेते हैं कि हमने ज़कात दे दी। मदारिस के सुफरा आ गए, हाजी फला मदरसे से आया हूँ, पिछले साल आए थे, जी आया था, पिछले साल की रसीद है, है, बताओ क्या रिकॉर्ड है हमारा, अजी आपने 500 रुपये दिए थे, ठीक है 500 की रसीद बना दो। वो दूसरा आया, उसने कहा 100 रुपये 100 की बना दो। वो तीसरा आया, उसने कहा 1,000 रुपये तो 1,000 की बना दो। इस तरह से रसीदें कुछ बन गईं। कुछ और लोग आ गए जिन्हें दस्ती तौर पर हर साल देते हैं, कुछ उनको दे दिया, और उसके बाद समझा कि हमने ज़कात दे दी, कोई हिसाब नहीं लगाया। घर में कितना बीवी के पास सोना है, आजकल जहेज में बड़ा सोना दिया जा रहा है, जहेज में तो सोना दिया जा रहा है बहुत,
लेकिन ज़कात कौन देगा, बीवी तो कमाती नहीं है। अब जब ज़कात का नंबर आता है तो शौहर कहता है भाई ये तो माल तुम्हारा है, मालिक तुम हो, तुम दो। वो कहते मैं तो काम नहीं करती, मेरा तो कोई कारोबार नहीं है, पैसा मेरे पास नहीं है, आप जो देते हैं खर्चे के लिए वही है, मैं कहाँ से दूँ। तो फिर झगड़ा होता है, तनाज़ा होता है। तो बहरहाल ये कि ज़कात बीवी के पास माल हो या शौहर के देना है, हर हाल में ज़कात निकालनी है। अगर सोना और चांदी निसाब के बराबर है या उससे ज़ायद है, नहीं निकालेंगे तो ये सोना चांदी वबाल जान बन जाएगा और यही क़यामत के दिन अज़ाब का सबब बनेगा। तो डरें अल्लाह ताला से और इस फरीदे की सही अदायगी करें। कुछ लोग किसी को कर्ज में कुछ रुपया दे दिया, अब वो आदमी मसलन नहीं वापस कर पा रहा, उसके पास इंतज़ाम नहीं है, साल गुज़र गए, दो साल, चार साल, दस साल गुज़र गए, वादे पर वादे हो गए लेकिन नहीं लौटा रहा, लौटाने के लायक नहीं है। तो अब ये साहब सोचते हैं कि चलो 5,000 रुपये फलां को दिए हुए थे, कई साल हो गए, ज़रा किसी मौली साहब को फ़ोन करके मसला पूछ लें कि क्या वो 5,000 ज़कात में कन्वर्ट कर दें। तो अब ये भी लोगों की सोच बन गई है, यानी कोई काम आ जाए किसी के सामने तो आदमी पूछे कि इसमें ज़कात लग जाएगी, यानी रासुल माल में से देने के लिए आदमी जल्दी से तैयार नहीं होता है। जो ज़कात के अलावा जो माल अपने पास है उसमें से देने के लिए आदमी तैयार नहीं होता है। हर काम में ज़कात के लिए आदमी पूछता है। तो आपने अगर किसी को कर्ज़ दिया है, थोड़ा या बहुत जो भी दिया है, अल्लाह ताला ने उसके बारे में कुरान मजीद में फ़रमाया व इनकाना ज़ू उसरतिन फ़नज़रतुन इला मैसरा, कि अगर वो देने की पोजीशन में नहीं है तो उसे मोहलत दो, उसे छूट दे दो। व अंतसद्दकू खैरुल लकुम, और अगर तुम माफ़ कर दोगे, उस पर सदका कर दोगे तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। तो कहाँ ज़कात में उसको शुमार करेंगे? तो ज़कात में वो शुमार नहीं होगा। ज़कात तो आपको निकालनी है अलग से। किसी को कर्ज़ दिया है और आप ये जानते हैं कि वो देने के लायक नहीं है तो माफ़ कर दीजिए, सदका कर दीजिए उस पर, उसका बड़ा अजर है। अल्लाह फरमाता खैरुल लकुम, ये तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है। तो इसलिए कर्ज़ के सिलसिले में ज़कात को दाखिल मत कीजिए। अल्लाह ताला ने ज़कात के 8 मसारिफ़ बयान किए हैं कि 8 मकामात पर ज़कात खर्च होगी, नवा नहीं है। इन्नम सदक़ातु लिल फ़ुक़रा वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम वफिर रिक़ाब वल ग़ारिमीन वफी सबीलिल्लाह वबनिस सबील। ये 8 मसारिफ़ हैं। पहला मसरफ है फ़कीर, मोहताज, जो कमाने के लायक नहीं है, घर में बच्चे हैं, कमा नहीं सकता है, मजबूर है, बीमार है, लागिर है, वो फ़कीर की तारीफ़ में आता है, तो वो ज़कात का मुस्तहिक है। मिस्कीन दूसरा मसरफ है। मिस्कीन वो शख्स है जो कमाता है लेकिन उसकी हलाल रोज़ी से उसके घर के ज़रूरी अखराजात पूरे नहीं होते, वो मिस्कीन की तारीफ़ में आता है, वो ज़कात का मुस्तहिक है। वल आमिलीन अलैहा, खलीफतुल मुस्लिमीन की तरफ से जो लोग ज़कात की वसूलियाबी के लिए भेजे गए हैं वो भी ज़कात के मुस्तहिक हैं कि उनकी भी ज़कात से मदद की जाए या उनका वजीफ़ा ज़कात से दे दिया जाए। वल मुअल्लफति क़ुलूबुहुम, चौथा है वो शख्स जो इस्लाम की तरफ माइल है या इस्लाम में दाखिल हो चुका है और वो गरीब है, मोहताज है, तो उसकी मदद भी ज़कात से की जाएगी। वफिर रिकाब, कैदी, जो बेगुनाह कैदी हैं, जो बिला वजह पकड़ लिए गए हैं और जेलों में डाल दिए गए हैं, उनको छुड़ाने के लिए, उनके मुकदमात के लिए भी ज़कात का मसरफ़ है। वलकारिमीन, कर्ज़दार, ऐसा शख्स जो कर्ज़े में डूबा हुआ है, अदायगी की उसके पास कोई सबील नहीं है, तो उसके कर्ज़ की अदायगी ज़कात का एक मद है, वहाँ से उसके कर्ज़ की अदायगी कर दी जाए। वफ़ी सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते में, इसमें दीनी मदारिस भी हैं और इस्लाम की नशर व इशाअत के काम भी शामिल होते हैं, और जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह भी है। वबनिस सबील, और मुसाफिर, अपने घर बहुत मालदार है आदमी लेकिन सफ़र पर निकला है, हादसे का शिकार हो गया है,
सारा माल लुट गया, खाली हाथ है, कुछ नहीं है उसके पास। आजकल जो कार्ड वगैरह होते हैं बैंकों के, वो भी साफ हो गई, अब कुछ नहीं है बिल्कुल, कि वो अपने कार्ड का इस्तेमाल करके पैसे निकाल ले किसी एटीएम से, वो भी नहीं है। तो ऐसा शख्स भी ज़कात का मुस्तहिक है कि उस वक्त उसके घर तक उसे पहुंचाने के लिए, उसके खाने पीने के लिए आप ज़कात के पैसों से इंतज़ाम कर सकते हैं। तो ये 8 मसारिफ हैं जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया है, जो ज़कात के सिलसिले में किताब व सुन्नत में बयान किए गए हैं। तो ज़कात इज्तमाई तौर पर अदा की जाए तो बहुत अच्छा। ज़कात हम हिंदुस्तान में चूँकि खिलाफत नहीं है, इस्लामी हुकूमत नहीं है, तो इसलिए इनफरादी तौर पर ज़कात मुसलमान निकालते हैं। लेकिन अगर इस्लामी हुकूमत हो तो वहाँ इज्तमाई निज़ाम होता है, हुकूमत का बैतुल माल होता है, उसमें ज़कात जमा की जाती है और वहीं ज़कात का देना ज़रूरी होता है। लेकिन चूँकि हमारे यहाँ इस्लामी हुकूमत नहीं है और शरई अमीर नहीं है, शरई अमीर सोचते होंगे आप कि शरई अमीर कौन है? शरई अमीर वो शख्स है जिसे इस्लामी कवानीन नाफिस करने का इख्तियार हो, यानी अगर कोई आदमी ज़कात देने से इनकार कर दे तो बज़ोर डंडा उससे ज़कात वसूल करे, कोई आदमी नमाज न पढ़े तो उसे सज़ा दे, शराब पी ले तो उसे कोड़े लगाए, चोरी कर ले तो उसका हाथ काटे, जिनाकारी करे तो उसकी सज़ा दे, उसे कहते हैं शरई अमीर, बाइख्तियार अमीर। ऐसा अमीर अगर कोई है मुल्क में तो फिर ज़कात उसी को दी जाएगी, उसी के पास जमा की जाएगी। और अगर ऐसा नहीं है और है भी नहीं हमारे मुल्क में कोई ऐसा, तो फिर किसी आदमी को भी ये कहने का इख्तियार नहीं है कि मैं फलां जमात का अमीर हूँ इसलिए मुझे ज़कात दो तो तुम्हारी ज़कात अदा होगी, नहीं तो अदा नहीं होगी, ऐसा कहने का हक किसी को नहीं है, किसी को ऐसा कहने का हक नहीं है। तो इसलिए मेरे भाइयों, इज्तमाई निज़ाम अगर लोग कायम कर लें अपने तौर पर भी, अपने शहर की सतह पर, मोहल्ले की सतह पर, इलाके की सतह पर, तो वो भी एक अच्छा तरीक़ा है कि इज्तमाई तौर पर ज़कात लोगों की जमा हो और वहाँ से मुस्तहिक लोगों तक पहुँच जाए। तो इस तरीक़े का निज़ाम अगर हमारे यहाँ है और हमने बनाया हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप उसमें अपनी ज़कात जमा कर सकते हैं। तो बहरहाल ये कि ज़कात की अदायगी लाजिम और ज़रूरी है, ये फरीज़ा है, इसका मुनकिर इस्लाम से खारिज है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला उन्होंने मानईन ज़कात से, ज़कात देने का से इनकार करने वालों से बाकायदा जिहाद किया था, जंग की थी उनसे, और ये कहा था कि अगर एक रस्सी भी ज़कात में निकलती है और कोई इनकार करता है तो मैं उससे भी जंग करूँगा, एक रस्सी भी वसूल करूँगा मैं। तो मेरे भाइयों, ज़कात का मसला इतना अहम है, तो इसलिए सही अपने माल का, अपने पैसे का, अपने जेवर का, अपने चांदी का, ये सब हिसाब लगा कर तोल कर हर साल उसको वज़न कराएं। और जो जेवर होता है उसमें जो बहुत सारी दूसरी चीज़ें शामिल होती हैं वो नहीं, बल्कि जो असल सोना है उसको आप देखेंगे, जो असल चांदी है उसको आप देखेंगे, और नकद रुपए माल तिजारत को चांदी के निसाब के बराबर पहुंच जाएगा तो आप साहिब निसाब हैं और आपको 2.5% उसकी ज़कात देनी है। अकुल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।